अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल कश्यप सईद ऑफिशियल। आज हम बनाएंगे बहुत मज़ेदार चिकन चाइनीज़ बिरयानी। 300 ग्राम चिकन लें और इसमें ऐड करें 1 टीस्पून लहसुन अदरक बारीक चॉप किया हुआ, 1 टीस्पून बारीक पिसी हुई काली मिर्च और नमक हस्ब ज़ायका, 1 टीस्पून चिली फ्लेक्स। फ्लेवर फंटास्टिक आता है चिली फ्लेक्स के साथ। हाफ़ टी स्पून हल्दी, ये भी फ्लेवर और कलर के लिए। अब आ रहा है इसमें चाइनीज़ टच, यानी 1 टेबलस्पून चिली सॉस, 1 टेबलस्पून सोया सॉस और 1 टेबलस्पून सिरका। सिरका चिकन के मैरिनेशन के लिए बहुत फंटास्टिक इंग्रेडिएंट है। और 1 टेबलस्पून बारीक पिसा हुआ गरम मसाला। इसके साथ हाफ़ टी स्पून टिक्का मसाला, जस्ट फॉर फ्लेवर। अब आपने इसको मिक्स करना है, लेकिन इसके पहले इसमें आप ऐड करेंगे 1 से 1.5 टेबलस्पून दही। दही भी मैरिनेशन के लिए बहुत ज़बरदस्त है। इससे एक तो चिकन की जो एक कुदरती महक होती है वो ख़त्म होती है, फ्लेवर अच्छा आता है। अब इसमें आपने ऐड करना है चिकन पाउडर 1 टीस्पून। मेरे पास चिकन पाउडर की बजाय चिकन क्यूब है, सो हाफ चिकन क्यूब के बाद आपने इसको रखना है 2 घंटे के लिए फ्रिज में। चिकन पाउडर या चिकन क्यूब के साथ बहुत फंटास्टिक फ्लेवर आता है। इसके बाद आपने इसको करना है फ्राई। ऑलिव ऑयल ले लें, कुकिंग ऑयल लें, जो आपको इजीली अवेलेबल है। तो इसे मीडियम फ्लेम पर आपने गर्म करना है और लो एंड मीडियम फ्लेम के दरमियान में आपने चिकन को स्टर फ्राई करना है, क्योंकि बहुत तेज़ फ्लेम पे चिकन सख्त हो जाता है। तो जब चिकन थोड़ा टेंडर हो जाए तो आपने इसके पीसेस छोटे कर लेने हैं, ताकि इजीली आप सर्व भी कर सकते हैं। छोटे बाइट्स के साथ आपकी जो कुकिंग है बड़ी फंटास्टिक होती है, फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और बाइट करना आसान होता है। सो अब आपने इसी बर्तन में थोड़ा ऑयल ऐड करना है और वेजिटेबल्स फ्राई करनी है। 1 कप बंद गोभी बारीक कटी हुई, इसको आपने स्टर फ्राई करना है लो और मीडियम फ्लेम के दरमियान में। सो बंद गोभी थोड़ी सी टेंडर होगी। अब इसमें आपने 1 कप शिमला बारीक कटी हुई शामिल कर दी, स्टर फ्राई करते जाएं। अब चिकन को हम पहले भी बाइट्स में या बहुत छोटे पीसेस में काट सकते थे। द रीज़न वाज कि इसमें हमने बोन्स भी ली थी। अब जब शिमला भी टेंडर हो जाए तो इसमें आपने हाफ कप ग्रेट की हुई गाजर शामिल करनी है। अच्छे से स्टफ कर लें। जैसे जैसे वेजिटेबल्स टेंडर होती जाएंगी, इनका जो एक रॉ फ्लेवर है, रॉ स्मेल है, वो ख़त्म होती जाएगी। चिकन को आप बारीक क्यूब्स में भी काट सकते थे, लेकिन इससे बोन्स बहुत छोटी हो जाती हैं। सो हमें बोन बड़ी चाहिए ताकि उसका फ्लेवर अच्छे तरीके से चिकन में आए। अब इसमें अपनी नमक और काली मिर्च ऐड करनी है। छोटी छोटी बोन्स को अलग करना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है, क्योंकि छोटे पीसेस फिर अंदर रह जाते हैं। सो आप बोन्स को बड़ा ही रखा करें ताकि इजीली उनको आउट किया जा सके। अब आपने इसमें फ्राई किया हुआ चिकन शामिल करना है। आपका की वेजिटेबल्स
आपका चिकन रेडी हो गया, इसको साइड पे रखें। अब हमने लेयरिंग करनी है। सो लेयरिंग में भी आपको चाहिए फ्लेवर, हाफ़ टी स्पून लहसुन अदरक पेस्ट और थोड़ा सा ज़ीरा, 2 टेबलस्पून कुकिंग ऑयल, स्टर कर लें। अब ऑयल में आ गया फ्लेवर, खुशबू लहसुन अदरक की और इसके साथ ज़ीरा। स्टर फ्राई करें। जब खुशबू आने लगे, कलर चेंज नहीं करना, हल्की सी खुशबू आने लगे, रॉ फ्लेवर ख़त्म हो जाए, इसमें आपने जो फ्लेम है वो बहुत थोड़ा रखना है, ताकि लहसुन और अदरक का कलर या उसका फ्लेवर ख़राब ना हो। बॉयल किए हुए चावल हैं 2 कप, और इसमें आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है कि जैसे ही पानी ड्रेन करें, ठंडा किए बगैर आपने इनकी एक तह लगानी है, और इसके बाद आपने चिकन और वेजिटेबल्स का जो मिक्सचर बनाया था उसको आपने इसके ऊपर स्प्रेड कर देना है। खुशबू बहुत शानदार आ रही है। कुकिंग में आपका मूड बहुत मैटर करता है। आपके शौक़ की एक अलग अहमियत है। आप जो चीज़ शौक़ से बनाते हैं, अच्छे मूड के साथ बनाते हैं, बहुत अच्छी बनती है। और कुकिंग एक पैशन है, एक फेवरेट हॉबी है। सो इसको अच्छे लाइट मूड के साथ बनाएं। अब आपने वेजिटेबल्स और चिकन को स्प्रेड कर देना है चावल की लेयर के ऊपर। चाइनीज़ बिरयानी एग फ्राइड राइस से काफ़ी डिफरेंट है, और इसको चाइनीज़ कहा भी इसलिए जाता है क्योंकि इसमें चाइनीज़ सॉसेस हैं, वेजिटेबल्स हैं, और सेकंड लेयर लगाने के बाद आपने इसके ऊपर हरा धनिया, हरी प्याज, लेमन स्लाइसेस, और इसके साथ एक स्पेशल इंग्रेडिएंट शामिल करना है, वो है बारीक कटा हुआ पुदीना। तो अभी गई हरी प्याज, और इन मसालों के बगैर आपकी बिरयानी का इम्प्रेशन वैसा नहीं आता। सो हरा धनिया और पुदीना फ्लेवर और खुशबू के लिए बेस्ट है। अब आपने 2 टेबलस्पून दूध में थोड़ा सा ज़रदा रंग मिक्स करना है, और इसके ऊपर आपने स्प्रेड कर देना है। दूध में अगर आप इसको मिक्स करते हैं तो एक तो इसका फ्लेवर कलर बहुत अच्छा सा आता है। थोड़ा सा नमक भी ऐड करना है, और थोड़ी सी बारीक पीसी हुई काली मिर्च फॉर फ्लेवर। अगर आपने चावल बॉईल करते वक्त काली मिर्च शामिल की है तो यहाँ पे स्प्रिंकल करने की ज़रूरत नहीं। 10 मिनट का दम हो गया। 10 मिनट से कम दम में आपके चावलों पे कलर नहीं आता। सो आपने इसको दम देना है, और अगर आप दम देते वक्त तवा रखें अपने चावलों के पॉट के नीचे, तो बेस्ट एवर फ्लेवर आता है, दम बहुत अच्छा आता है। अब आपने इसको मिक्स कर लेना। अमेजिंगली टेस्टी और ज़बरदस्त खुशबू के साथ चाइनीज़ चिकन बिरयानी रेडी टू सर्व। डिश आउट कर लें। अब आपने सर्विंग से पहले हरा धनिया और पुदीना ऐड करना है। ताज़ा पुदीना, उसकी खुशबू और धनिए की जो अच्छा सा कॉम्बिनेशन है, बहुत ज़बरदस्त लुक आती है आपकी बिरयानी की। सो फंटास्टिक फ्लेवर्ड चाइनीज़ चिकन बिरयानी रेडी टू सर्व। बहुत सादा सी, बहुत जल्दी बनने वाली रेसिपी है। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आएगी, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।